हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू दिस वीडियो। सो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले 25,000 रुपीज की एक पीसी बिल्ड की। यहाँ पे मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कुछ कंपोनेंट्स की जो आपको खरीदनी चाहिए और उससे आप पीसी बिल्ड कर सकते हैं पूरा का पूरा। ये जो पीसी बिल्ड है वो गेमिंग के लिए नहीं है, ये सिर्फ कोडर्स के लिए अवेलेबल है। मतलब अगर आप कोडिंग करना चाहते हो, वेब डेवलपमेंट से लेकर एंड्रॉइड डेवलपमेंट तक सारी चीजें आपकी यूं चुटकी में हो जाएगी विद दिस पीसी। इसके लिए मुझे काफी ज्यादा रिसर्च करना पड़ा, लेकिन उसके बाद मैंने जो है काफी रिसर्च करने के बाद कुछ कंपोनेंट्स को ढूंढ निकाला जिससे आप पीसी बिल्ड कर सकते हो। और वैसे भी मैंने अपने दोस्तों से बात की, उनको भी एक पीसी बिल्ड की जरूरत थी, तो उन्होंने कहा कि आप एक वीडियो बना दो। तो मैंने सोचा कि चलो यार एक क्लियर वीडियो बना देता हूँ इसके ऊपर। और सारे कंपोनेंट जो है वो आपको नीचे लिस्ट मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, कोई भी लिंक नहीं है, कोई भी कुछ नहीं है, बस आपको नाम मिल जाएगा। वहां पे आप अमेजोन के ऊपर सर्च कर सकते हैं, सारे कंपोनेंट्स आपको अमेजोन के ऊपर मिल जाएंगे। फ्लिपकार्ट से मैंने एक भी कंपोनेंट नहीं देखा, तो अमेजोन पे आपको सारे कंपोनेंट्स इजीली मिल जाएंगे, तो आप एक बार चेकआउट कर सकते हो। ठीक है, तो पहले कंपोनेंट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे प्रोसेसर, अब प्रोसेसर कौन सा चाहिए? प्रोसेसर काफी सारे प्रेजेंट है, लेकिन अगर आप 25,000 रुपीज के बजट के ऊपर जा रहे हो तो इंटेल का प्रोसेसर लेना मतलब बिल्कुल सही चॉइस नहीं होती है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इंटेल के ऊपर ना जाओ, एएमडी के ऊपर स्विच हो जाओ। एएमडी में एक प्रोसेसर मिलता है राइजन 3 3200G, जिसके अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिलता है वीगा 8। तो वो जो है सीपीयू ठीक ठाक काम करेगा, आपकी एंड्रॉइड डेवलपमेंट इमुलेटर वगैरह जो भी है वो भी इजीली चला देगा। तो ये प्रोसेसर मैंने पिक किया है आपके लिए, क्योंकि हम बजट के ऊपर जा रहे हैं। तो वो आपको जो सीपीयू है वो 9,000 रुपीज के अंदर मिल जाएगा। आप एक बार अमेजोन के ऊपर चेक करो, क्योंकि प्राइसिंग जो है फ्लक्चुएट होती रहती है, कम ज्यादा होती रहती है। आप एक बार चेक कर सकते हो, ठीक है। तो वो प्रोसेसर 9,000 के ऊपर आपको मिल जाएगा, आपको उसे लेना है। ओके, दूसरी जो चीज आती है उस प्रोसेसर के लिए पर्टिकुलर मदरबोर्ड। अब मदरबोर्ड बिल्कुल सही है। मदरबोर्ड में मतलब एमएसआई का एक मदरबोर्ड आता है जो एएमडी के सारी सीरीज को सपोर्ट करता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। जैसे कि हालांकि मैं ये जो प्रोसेसर है वो थर्ड जनरेशन का है, तो आपको मदरबोर्ड भी थर्ड जनरेशन का लेना है। यहाँ पे मैंने एमएसआई का मदरबोर्ड पिक किया है। तो अगर आप चाहते हो अलग मदरबोर्ड के ऊपर जाने के लिए तो आप इजीली जा सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं कि सिर्फ यही मदरबोर्ड उसके लिए सपोर्टेड है। आप किसी और मदरबोर्ड के ऊपर भी जा सकते हो, बस चेक करना कि वो इस प्रोसेसर के साथ सपोर्टेड है या नहीं। ओके, ये भी चीज जरूर चेक करना। ये जो मदरबोर्ड है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ वो 4,500 रुपीज के अंदर अमेजोन के ऊपर अभी के लिए मिल रहा है। आगे चल के पता नहीं ये प्राइस डिक्रीज होगी या फिर इंक्रीज होगी, तो वो आपके ऊपर है। ठीक है, अगर आप अभी लेते हो तो इतनी प्राइस के ऊपर आपको मिल जाएगा। तो अब नेक्स्ट जो आती है वो है रैम। अब रैम काफी सारी मार्केट में प्रेजेंट है, लाइक कोसर की रैम है, हाइपर एक्स की रैम है, बहुत सारी रैम प्रेजेंटेड है। लेकिन अलग तरीके की रैम जो है हाइपर एक्स जो है 8 GB रैम आपको प्रोवाइड करता है 3,000 रुपीज के अंदर। 3200 मेगा हर्ट्ज पे चलने वाली रैम, MHz चलने वाली रैम है, मतलब फास्ट रैम है। तो वो एएमडी के ऊपर सपोर्ट हो जाएगी, तो आप उस रैम को भी परचेस कर सकते हैं, जिसका जिसका जो नाम है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। और उसकी जो प्राइसिंग होती है वो 3,000 रुपीज है, और वो काफी इजीली आपको अमेजोन के ऊपर मिल जाएगा, इतना कुछ हार्ड नहीं है वो। तो रैम भी होगी। अब नेक्स्ट जो बात आती है, देखो आप एएमडी का सीपीयू यूज कर रहे हो, राइट? तो उसके लिए पावर कंजप्शन बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। तो पावर सप्लाई आप चिप के ऊपर ना जाओ, वही बेहतर है। मतलब कि अब मेरे पास जो पीसी है ना, उसके अंदर जो पावर सप्लाई है वो 500 रुपीज का है, तो वो इतना कुछ खास पावर सप्लाई नहीं है। लेकिन मेरा जो प्रोसेसर वो इंटेल का है, तो काम चल जाता है। लेकिन अगर आप एएमडी के ऊपर जा रहे हो तो आपको एक बेस्ट पावर सप्लाई लेना बनता है। तो 2,000 रुपीज का आरटीएस का 500 वाट का पावर सप्लाई आपको मिल जाएगा, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि यार प्लीज प्लीज पावर सप्लाई जो है चीप में मत खरीदना एएमडी के लिए। आप अगर इंटेल के हो तो आप चीप पावर सप्लाई ले सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मेक श्योर करना कि आप उस चीज को भी ध्यान में रखो। नेक्स्ट जो आती है वो है कैबिनेट। अब सब कुछ चीजें तो हो गई, लेकिन कहाँ पे स्टोर करें? तो कैबिनेट जो है 2,000 रुपीज में आपको मिल जाएगा, इवन उससे भी सस्ता मिल जाता है। तो आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। मैंने कैबिनेट जो दिया है वो 2,000 रुपीज का मिल जाता है, 2,000 रुपीज का मिल जाता है, जो कि यू नो मतलब जो अगर आपका पीसी गर्म हो रहा है तो वो थोड़ा ठंडा रखने में हेल्प करेगा, उसके अंदर फैन है वगैरह वगैरह, तो वो सारी चीजें चेक कर लेना। नेक्स्ट बात आती है स्टोरेज की। तो स्टोरेज में देखो, अगर आप एक कोडर हो, अगर आप एंड्रॉइड इमुलेटर जैसी चीजों को चला रहे हो, मैं आपको रिकमेंड करूंगा हार्ड डिस्क के ऊपर ना जाओ, सिंपली एसएसडी के ऊपर जाओ। एसएसडी आपको मिलती है करीबन 2,500 रुपीज की, अमेजोन के आपको 2,500 रुपीज में एसएसडी मिल जाएगी। अगर आप M.2 के ऊपर जा रहे हो तो थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा, लेकिन अगर आप सॉलिड स्टेट ड्राइव जो हार्ड डिस्क के साइज की होती है एसएसडी, उसके ऊपर जाओगे तो शायद वो 2,500 रुपीज में आपको इजीली मिल जाएगी। आप उसे एक बार चेकआउट कर सकते हो। इस लिस्ट में मैंने हार्ड डिस्क का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया। जितने कंपोनेंट मैंने आपको बता दिए वो सारे कंपोनेंट्स आपको इजीली अमेजोन के ऊपर मिल जाएंगे। लेकिन
अगर इसमें से मतलब इसका जो टोटल होता है ना वो 23,000 रुपीज होता है। 23,000 रुपीज में आपको ये सारी चीजें मिल जाएगी अगर आप अभी के लिए लेते हो जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। लेकिन अगर आप आगे चल के लेते हो तो थोड़ी बहुत सी प्राइसिंग इंक्रीज हो सकती है, डिक्रीज हो सकती है, वो देख लेना। अगर इसमें से कोई पैसे बच जाता है 25,000 में से कुछ भी, तो आप हार्ड डिस्क के ऊपर भी जा सकते हो, कुछ अलग कंपोनेंट ले सकते हो। अगर आपका बजट है तो आप ग्राफिक कार्ड भी अलग से डेडिकेटेडली ग्राफिक कार्ड ले सकते हो, कोई बात नहीं। लेकिन जो वेगा 8 ग्राफिक्स है जो इस प्रोसेसर में दिया हुआ है वो काफी है। इवन मैंने जब वेगा 8 पे मतलब वेगा 8 का एक लैपटॉप देखा था जहां पे 4K एडिटिंग भी हो सकती है, तो मुझे लगा कि यार वेगा 8 ग्राफिक्स आपके लिए काफी है। अगर वो 4K वीडियो एडिटिंग कर रहा है तो मतलब आपका इमुलेटर जो है सब कुछ चला देगा, नो डाउट। ठीक है, इसके पास 4 कोर से 8 थ्रेड से, तो काफी बढ़िया है यार, मतलब बहुत ही तगड़ा लेवल है। तो प्लीज मेक श्योर करना कि ये प्रोसेसर आप ले लो अगर आप बजट रेंज के हिसाब से जा रहे हो। इवन मेरे पास प्लैटिनम है, इवन मुझे लगता है कि आप प्लैटिनम का यूज ना करो तो बेहतर है। तो प्लीज मेक श्योर करना कि प्लैटिनम का यूज ना करो, AMD के ऊपर जाओ, सस्ते में काफी अच्छी प्राइसिंग पे आपको काफी पावरफुल पीसी मिल रहा है। तो ये पीसी एक बार चेकआउट कर लेना। ओके, आई होप को वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस तरीके के वीडियो मैं खाली बनाता नहीं हूँ, मतलब मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि ये वीडियो बना दूं। और इसके अलावा एक और वीडियो आने वाला है लैपटॉप के ऊपर, जिसके बारे में मैं 40,000 रुपीज के अंदर आपको सारे लैपटॉप बताऊंगा जो कोडिंग के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, जिनको आप परचेस कर सकते हैं, इजिली परचेस कर सकते हैं, और वो 40,000 रुपीज के अंदर ही आएंगे। ओके, तो प्लीज चेक आउट दिस नेक्स्ट वीडियो एंड लेट्स कैच अप इन द नेक्स्ट वन। एंड आई होप कि आपने सब्सक्राइब भी किया होगा।